अस्सलाम वालेकुम गाइस, रुकें अपने प्यारे नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की शान जरूर सुन के जाएं। आज से ठीक 1500 साल पहले हमारे प्यारे नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की विलादत हुई थी। उस साल जमीन सरसब्ज हो गई, फल सब्जियां खूब पैदा हुई और दरख्त खुशी में झूम रहे थे। बारिश भी खूब हुई, यानी कि खुशहाली का साल था। और खाना काबा में खड़े बुत अपने आप टूटकर गिरने लगे। और आपकी जब विलादत हुई तो हजरत बीबी आमना का हुजरा मुबारक रोशन हो गया। पूरे मक्का में नूर ही नूर फैल गया। तो दोस्तों, हमारे नबी पाक इतने खूबसूरत थे कि अल्लाह ताला ने जब हुस्न को पैदा किया तो आधा हुस्न हजरत यूसुफ अलैहिस्सलाम को दिया और आधा पूरी दुनिया में तकसीम किया। लेकिन उस हुस्न में हमारे प्यारे नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम शामिल नहीं थे। हजरत आयशा फरमाती हैं, मिस्र की औरतों ने यूसुफ अलैहिस्सलाम के लिए अपने हाथों को काटा था, लेकिन रब्बे काबा की कसम, अगर वो हुजूर को देख लेती तो अपने दिल पर छुरियां चला लेती। हजरत जाबर रज़ी अल्लाह तआला अन्हु फरमाते हैं कि नबी पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम इतने खूबसूरत थे जैसे 14वीं रात का चांद चमक रहा हो। तो एक दफा उन्होंने फरमाया कि आज मैं नबी पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम और चांद का मुकाबला करना चाहता हूँ, और मैं ये देखना चाहता हूँ कि हमारे नबी का चेहरा ज्यादा रोशन है या फिर चांद का। मैं मस्जिद नबवी में नबी पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के पास गया और आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम अपने चेहरे पर चादर ओढ़े बैठे हुए थे, और मैं जाकर एक कोने में बैठ गया। फिर मैं एक दफा चांद को देखता और एक दफा आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम का चेहरा मुबारक देखता। मैंने ये 3-4 दफा किया, लेकिन अल्लाह की कसम, हमारे प्यारे नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम का चेहरा मुबारक चांद से भी ज्यादा हसीन और रोशन था। आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की शान ये थी कि आप जिस भी रास्ते से गुजरते थे वहां के दरख्त और पत्थर आपको सलाम किया करते थे और आप पर दरूद भेजते थे। आप जिस तरह आगे देख सकते थे उसी तरह पीछे भी देख सकते थे। आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम अगर खारे पानी में अपना लवाबे दहन डालते